हेल्थ से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हेल्दी हेल्थ यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। कोरोना वायरस की दूसरी लहर बेहद खतरनाक है। इस बार ये सीधे फेफड़ों तक पहुंच जा रहा है। लोगों को जब तक पता चले कि वो कोविड-19 का शिकार हो गए हैं, तब तक काफी देर हो चुकी होती है। इस बार लंग्स को डैमेज करने के बाद कोरोना के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। ये लक्षण पहले वाले लक्षणों से काफी अलग हैं। इस बार 2 से 3 दिन में ही मरीज की तबीयत बिगड़ जाती है। कोरोना का शिकार होते ही उन्हें सांस लेने में परेशानी होने लगती है। इस बार एक और बात सामने आई है कि लोगों में बुखार और खांसी के लक्षण दिखाई नहीं दे रहे हैं। अगर आपके शरीर में इन नए लक्षणों का दिखना शुरू हो गया है तो आपको सचेत होने की जरूरत है। घबराएं नहीं, बल्कि सही समय पर सही इलाज कराएं। हम आपको कोरोना वायरस के नए लक्षणों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्हें बिल्कुल भी हल्के में मत लें। सिर दर्द। इस बार कोरोना वायरस का नया लक्षण है सिर में लगातार दर्द होना। जी हाँ, ये नॉर्मल सिर दर्द ही है, लेकिन ये लंबे समय तक होता रहता है। यहाँ तक कि दवा खाने के बाद भी ज्यादा आराम नहीं मिलता है। अगर आप सिरदर्द से जूझ रहे हैं तो आपको सतर्क होने की जरूरत है। लाल आंखें। कोरोना के नए स्ट्रेन का लक्षण लाल आंखें भी है। इसके साथ साथ कई लोगों में आंखों में सूजन भी देखा गया है। अगर आपको अपनी आंखों में किसी तरह का बदलाव का समस्या हो रही है तो जल्द डॉक्टर से संपर्क करें। बदन दर्द। कोरोना का नया लक्षण बदन दर्द है। कोरोना मरीजों को दवाइयां लेने के बावजूद ज्यादा आराम नहीं मिल रहा है। पूरे बदन में दर्द होने के साथ साथ जॉइंट्स में भी जबरदस्त पेन होता है। डायरिया। अगर आप पेट दर्द से जूझ रहे हैं या फिर थोड़ी थोड़ी देर पर वॉशरूम जाना पड़ रहा है तो आपको संभलने की जरूरत है। इस बार कोरोना होने पर लोगों में डायरिया की शिकायत देखने को मिली है। कमजोरी। कोरोना का दूसरा स्ट्रेन बेहद खतरनाक है। इसका एक लक्षण कमजोरी है। आपको शरीर में लगातार कमजोरी बनी रहेगी। यहाँ तक कि कई बार चक्कर आना या फिर आंखों के सामने अंधेरा छाने की प्रॉब्लम भी होती है। अगर आपके शरीर में ये लक्षण दिखाई दे रहा है तो सचेत हो जाएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।